दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से हो गए। तो माशाल्लाह से दोस्तों आज बहुत ही प्यारा मौसम है। ये रखे ठंडी ठंडी हवाएं चल रही है और इतना के प्यारा दोस्तों मौसम भी हुआ है। तो अभी दोस्तों जैसे कि मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया था, हमारे साथ फ्रॉड हो गया। वो कबूतर निकल आया था जो हम कबूतरी समझ के लेके आए थे, तो हम दोबारा से कबूतरी लेके आए। बिल्कुल हमें सही पता अब चल गया वो कबूतरी है। तो अब हमने अपने दोस्तों वगैरह में, एक यहाँ पे अंकल वगैरह भी रहते हैं ना, तो काफ़ी लोगों से हमने पूछा है तो उन्होंने कहा ये कबूतरी है। तो अब कन्फर्म हो गया। अभी मैं आपको दिखाता हूँ वो कबूतरी। ये देखिए, ये हमारी कबूतरी और वो हमारा पीछे कबूतर। माशाल्लाह से दोस्तों इनका जोड़ा भी लग चुका है। और ये पानी दोस्तों आप कह रहे होगे खड़ा है, ये आपको पता होगा काफ़ी दिनों से बारिश हो रही है। मैं रोज़ पानी निकालता हूँ। अभी बिल्कुल थोड़ी देर पहले बारिश हुई थी तो ये ऐसा मौसम बन गया, अभी दोबारा बारिश स्टार्ट हो गई है। ये देखिए, तो बारिश दोबारा स्टार्ट हो गई अभी। और दोस्तों अभी ना आपको मैं दिखाता हूँ हमारी मुर्गियाँ वगैरह। एक मुर्गी तो आपको पता है वाइट वाली पूरा का, वो हमने नीचे शिफ्ट कर दिया क्योंकि हमें ऊपर लग रहा था गर्मी है। तो अभी हमारी दोस्तों मुर्गियाँ वगैरह ना यहाँ पे वो दूसरे खाने में दोस्तों अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखे, ये बैठी है। अभी दोस्तों बारिश एकदम तेज़ हुई है। ये देखे एकदम बारिश स्टार्ट हो गई तेज़। और अभी मैं सोच रहा था कबूतर खोलूँ, तो कबूतर खोल दे जीरा। तो अभी दोस्तों जीरा कह रहे कबूतर खोल दे, तो अभी कबूतर खोलते फिर। तो एक मिनट दोस्तों, अभी कबूतर खोल के फिर आपसे मिलते हैं। दोस्तों कबूतर हम नहीं खोल रहे क्योंकि बारिश तेज़ हो रही है। ये देखे बादल वगैरह कैसे आगे जा रहे हैं। और ये आपको मोबाइल में अभी जब ब्लॉग डालूंगा बहुत ही तेज़ हवा चल रही है। आपको ना मैं झंडा भी दिखाता हूँ, यहाँ पे एक अदम लगा तो वो मैं आपको कितनी तेज़ है। ये देखिए, ये दरख्त, अब ये दरख्त ही लगे। ये देखिए इस टाइम ना तेज़ हवा चल रही है। और दोस्तों कबूतरी जो हमारी है वो भी घर की मुर्गी हो चुकी है। तो अभी ना खोलना, ये देखिए बारिश तेज़ हो गई है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए इसको ठंड लग रही है जीरा को क्योंकि ना यहाँ पे दोस्तों काफ़ी दिनों से बारिश हो रही है। तो इसलिए ना हम ज़रा नहा नहीं रहे। कल भी मैं नहाया था। तो अभी दोस्तों बारिश ख़त्म होती है तो फिर मैं आपको मिलता हूँ ज़रा। ये देखिए तेज़ बारिश आ गई है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों कितनी तेज़ अभी बारिश हो रही है। ये 3-4 दिनों से बारिश हो रही है तो इसलिए ना मैंने क्या नाम है कहा कि आज नहीं नहाते, वरना पहले जब मैं नहा रहा था तो अभी ये देखे बारिश फुल तेज़ हो रही है। और वो सामने एक लड़का नहा रहा है। ये देखे, ये रोज़ नहाता है। तो ठंडा मौसम दोस्तों सही था। ऐसे अभी क्या नाम है, ये देखे ना बारिश हो रही है। ये अभी दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, ये हमारी कुड़क मुर्गी वाइट वाली। ये देखे, ये देखिए, ये दोस्तों वही मुर्गी है जो ऊपर मैंने आपको दिखाई थी। और अभी बहुत तेज़ बारिश हो रही है इसलिए दोस्तों मैं नीचे आ गया। तो मैंने कहा नीचे जाकर ज़रा आपको कुड़क मुर्गी भी वाइट वाली दिखा दे। और ये देखिए ज़रा माशाल्लाह से बहुत ही प्यारी है दोस्तों। इसके नीचे ना 10 अंडे थे। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए बहुत ही मुझे प्यारी लगती है जब ऐसे फूलती है ना दोस्तों। इसके नीचे 10 अंडे थे। कल मैं एक हैंडलिंग की है तो इसमें से एक अंडा ख़राब था इसका, तो वो मैंने फेंक दिया। बाकी देखेंगे अगर बच्चे ना निकले वो भी हम हैंडलिंग कर लेंगे बाद में। तो एक अंडा ख़राब निकला, वो मैंने फेंका तो बिल्कुल ख़राब अंडा था, कुछ भी नहीं अंदर बच्चा बना ही नहीं था बिल्कुल। और दोस्तों आपको पता हो जैसे हमारे पहले सारे चूजे और वैसी का भी एक चूजा था वो भी मर गया। इस बार हम फुल इनको बचाएंगे, अच्छे तरीके से रखेंगे। ठंडा मौसम भी है, कुछ इनको हम नीचे रखेंगे ताकि मरे ना। और अभी दोस्तों मैं आपको ना बाहर गली का व्यू दिखाता हूँ। बहुत तेज बारिश हो रही है और बड़े बच्चे भी खेल रहे हैं। ये देखिए दोस्तों बारिश की वजह से पानी भी बाहर खड़ा हो गया कितना ज़्यादा। ये देखिए वो सामने कुछ बच्चे भी खेल रहे हैं बारिश में। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा दोस्तों पानी खड़ा है। ये देखिए, ये देखिए बच्चे खेल रहे हैं बहुत। दोस्तों जब भी बारिश आती है ना, रोज़ बारिश आ रही है, आपको पता होगा जैसे कि यहाँ पे तो रोज़ बारिश आ रही है। 4-5 दिन हो गए यहाँ पे बारिश आ रही है तो इसलिए यहाँ पे ना पानी रोज़ खड़ा रहता है। छत पे भी मैंने आपको दिखाया पानी खड़ा तो मैं रोज़ निकाल रही। देखिए कितनी तेज़ बारिश होगी दोस्तों।
बहुत ही अच्छा लग रहा है। ठंडा पहले बारिश अभी ना होती ना तो मेरा ब्लॉग अभी ख़त्म हो गया। तो मैंने ऊपर ही आपको भी कबूतरी का सही से शौक भी कराना था कि कैसी कबूतरी है उड़ने वाली दोस्तों कबूतरी है। और वो मेरी घर की पक्की भी हो गई है दोस्तों। मैं कबूतर के साथ उड़ती है, घंटे बाद वापस आ जाती है। तो इतनी दूर ये चले जाते हैं तो मैं नीचे चले जाती हूँ, फिर के बाद वो वापस घंटे बाद ये वापस आ जाते हैं। तो अभी ना इनके अंडे बच्चे इंशाल्लाह आएंगे, वो भी आपको दिखाएंगे। बस इस बार अंडे आते हैं इनके दोस्तों, आपको पता ही है 2 बार मेरे साथ फ्रॉड हुआ है। पहले हम लता कबूतर ले गए, वो कबूतर निकला, फिर मैं चेंज करा के जो ले गया वो भी कबूतर, अब मैं चेंज करा के ये ले आया। मैंने कहा ये देखते अभी एक कबूतरी निकली है। तो बस दुआ मांगे अंडे और बच्चे आ जाए। ये रखिए गली का व्यू दोस्तों। ये देखिए दोस्तों बारिश कितनी तेज़ हो रही है। ये हमारी छत, ये देखिए बारिश कितनी तेज़ हो रही है। तो आज का दोस्तों व्लॉग इतना ही। आपको पता है बारिश हो रही है, ऊपर तो मैं जा नहीं सकता। तो कल फिर इंशाल्लाह दोस्तों व्लॉग आएगा। आपको पता है मैं काफ़ी दिन छोड़ के बनाता हूँ, तो अब इंशाल्लाह रोज़ आया करेगा। और आप दोस्तों मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, मेरा ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर बढ़ाए, हर वीडियो पे लाइक किया करें और शॉर्ट्स पे भी लाइक किया करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।